हेलो दोस्तों, वेलकम टू इलेक्ट्रॉनिक पीस्ट। आप सभी का स्वागत है इलेक्ट्रॉनिक पीस्ट में। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक एलईडी रिपेयर। तो आप घर पर ही एक एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हैं, वो भी आसान तरीके से। तो इसके लिए हमें सीरीज लाइन की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये मेरे पास एक सीरीज लाइन है, तो मैं इसे आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि ये सीरीज है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, ये सीरीज लाइट ही है। तो आप देख सकते हो कि 100 वाट वाला बल्ब ग्लो कर रहा है। तो आपको जब भी आप एलईडी बल्ब को रिपेयर करें तो 100 वाट वाले बल्ब को सीरीज में यूज़ करें। तो इसके लिए आपसे पहले आपके पास एक ऐसा ट्वीज़र होना चाहिए जिस पे पहले से एनिमेशन हुआ हो, ताकि आपको किसी तरह का कोई करंट फील ना हो। आप कभी भी किसी एलईडी बल्ब को ओपन करें तो सबसे पहले आप उसके एलईडीज़ को अच्छी तरीके से देखें। तो मेरे केस में ये सारे एलईडीज़ जले हुए हैं, तो आप देख सकते हैं ये भी जला हुआ है, ये भी जला हुआ है और ये भी। तो इस केस में हमें इससे पूरे एमसीपीसीबी को चेंज करना पड़ेगा। तो इसकी जगह पे हम इस वाले एमसीपीसीबी का यूज़ करेंगे, यूनिवर्सल एमसीपीसीबी का। तो आप देखते रहिए आप अगर कैसे इस एलईडी बल्ब को रिपेयर कर सकते हैं, वो भी घर पर। ज़्यादा नहीं, आपको 15 से 20 रुपये में आपको ये कार्ड मिल सकता है आपके लोकल मार्केट से। और अब हम इसे आपको लगा कर दिखाते हैं और आपको चला कर दिखाते हैं। तरीके से सोल्ड कर लिया है। और सॉरी फॉर द फास्ट फॉरवर्ड। तो फास्ट फॉरवर्ड मैंने इसलिए किया था ताकि वीडियो और लंबी ना हो जाए। तो अब हम इसे चेक करके देखते हैं। तो ये हमारा सीरीज लाइट है। तो आप देख सकते हैं कि ये बल्ब आपको फ्लक्चुएटिंग करता हुआ दिखता होगा, क्योंकि ये एसी लाइन में फुल डीसी नहीं होती, तो इसीलिए फ्लक्चुएट कर रहा है। और इसके डिफ्यूज़र को लगाने के बाद ये थोड़ा कम फ्लक्चुएट करेगा, लेकिन हमने इसे सक्सेसफुली बदल दिया है और ये बहुत ज़्यादा दिनों तक चलेगा। आप देख सकते हैं इस एलईडी को आप घर पर आसान तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, अगर आपने इस वीडियो को पूरे अंत तक देखा होगा तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका दिन शुभ हो।